लंबे श्वास लेने से इम्यूनिटी अच्छी होती है। लो, कपाल भाती से इम्यूनिटी अच्छी होती है। बाह्य प्राणायाम करने से तो सुपर डुपर इम्यूनिटी। बाह्य प्राणायाम त्रिबंध के साथ उज्जाई। ये भस्त्रिकाय कपालभाति, ये बाह्य प्राणायाम उज्जाई, अनुलोम विलोम सुरक्षा कवच है, रक्षा कवच। क्या है बोलो? रक्षा कवच। अच्छा, आजकल ना लोगों को बहकाने के लिए ये हनुमान कवच है, ये शिव कवच है, ये पार्वती कवच है, ऐसे करके खूब लोगों को बेचते हैं। ये श्री यंत्र है, ये रक्षा यंत्र है। यद्यपि ये भी एक विद्या है, गुरु कृपा भगवत कृपा से कभी इसका भी प्रत्यक्ष करवाएंगे, लेकिन ये तो करोड़ों में किसी एक को गुरु भगवत कृपा होने पर प्राप्त होने वाली विद्या है, दुर्लभ गोपनीय विद्या है ये तो। लेकिन ये विद्या योग विद्या सबको प्राप्त है, और योग विद्या ही तुम्हारा सुरक्षा कवच है। यही वेद विद्या ब्रह्म विद्या, यही तुम्हारी आत्मरक्षा का कवच है, सुरक्षा कवच, रक्षा कवच। अनुलोम विलोम कर लो, पूरा श्वास भर लो, पूरा श्वास छोड़ो। तो कफ वालों के लिए कंठामृत, स्वासारी, शिला तुलसी, स्वासारी गोल्ड, स्वासारी क्वाथ, स्वासारी प्रवाह, शिलाजीत। दूध में हल्दी, शिलाजीत, अश्वगंधा, सुंठी, मुलैठी, थोड़ा हल्का सा उसमें लौंग या काली मिर्ची या छोटी पीपल, त्रिकुटा अथवा पंचकोल, ये डाल करके और ऐसा चुटकी भर, कफ कोल्ड भी सब खत्म, और सुपर इम्यूनिटी। फेफड़े अब बहुतों के नपीरी बोलती रहती है, जब देखो तब नाक जाम। पर बाबा जी नाक खुलते ही नहीं, नाक के अंदर हड्डी बढ़ जाती है, इन्फ्लेमेशन बढ़ जाता है, फिर नाक कटाना पड़ता है। अरे नक कटो, नाक कटवा रहे हो, जलनेती सूत्रनेती कर लो, अणु तेल से। और जिनको बहुत ज्यादा कफ कोल्ड है, बहुत ज्यादा इन्फ्लेमेशन अंदर जमा पड़ा है पूरा, तो ज्योतिष्मती तेल डाला, अब पूरा खत्म। कितना भयंकर अंदर जमा पड़ा है सब। देखो तुम्हारा शरीर ऐसे मजबूत होना चाहिए। सब हनुमान जी की तरह, भगवान शिव जी की तरह अति बलवान बने, एक्सट्रीम लेवल ऑफ पावर, अति बल, वो सब वीर हनुमान अति बलवान। वो तो सबका संभव नहीं है। अरे इतना तो बल बढ़ा लो कि कम से कम
तुम्हारा तन, तुम्हारा मन तुम्हारे काबू में रहे। देखो पसलियां इतनी सी होनी चाहिए। ऐसे